वेलकम टू द चैनल स्टडी सोल फ्रेंड्स। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ALP 2 का आंसर की अपलोड हो चुका है और आप लोग अपने मार्क्स देख चुके होंगे। और जहाँ की अभी तक पार्ट बी में नॉर्मलाइजेशन का सवाल उठ रहा है कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं। तो ये वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिए। इस वीडियो में वही बात है कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, या फिर पीछे हुआ है या नहीं हुआ है। तो अगर एक शब्द में पूछिए तो नॉर्मलाइजेशन होगा ही, निश्चित तौर पर होगा, क्योंकि पीछे भी हुआ है। और आगे हम लोग डिस्कस भी करते हैं कि कैसे खुद इनके जो इनका आया हुआ है परफॉर्मा, उसमें उन्होंने खुद लिखा हुआ है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कि नॉर्मलाइजेशन होगा। तो यहाँ पर देखिए, आप लोग एग्ज़ाम दिए थे 21, 22, 23 तारीख, 3 दिन एग्ज़ाम आप लोग का हुआ था और ज़ोन वाइज़ एग्ज़ामिनेशन था। ये क्लियर है? अब फिर देखिए इनका क्राइटेरिया में क्या बोल रहा है कि जब भी कभी भी एग्ज़ामिनेशन एक से ज़्यादा शिफ्ट में होता है, तो देन नॉर्मलाइजेशन करना ही है इनको, और वो हर एग्ज़ामिनेशन में होता है। तो इसके लिए टेंशन लेने की बात ही नहीं है। पार्ट ए में तो नॉर्मलाइजेशन होगा ही, और पार्ट बी में भी नॉर्मलाइजेशन होगा। ध्यान से सुन लीजिए कि पार्ट बी में भी नॉर्मलाइजेशन होगा। ऐसा नहीं होता है कि किसी एक पार्ट में नॉर्मलाइजेशन किया गया हो, दूसरे पार्ट में नहीं किया गया हो। तो उसके लिए आप लोग टेंशन फ्री रहिए। अगर कोई यूट्यूबर ऐसा वीडियो बना रहा है कि नहीं नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, तो ये एकदम गलत वीडियो है। पीछे के भी आप रिजल्ट को देख सकते हैं। पीछे 2-3 साल पहले जो एग्जामिनेशन हुआ था, तो उसमें भी नॉर्मलाइजेशन हुआ था। अब देखिए, अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि एग्जामिनेशन आपका 100 और 75 मार्क्स का है, जैसे कि यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, खुद आप नोटिफिकेशन का 6 पॉइंट देखिए, स्टेजेस ऑफ एग्जाम। ओके, इस पॉइंट पे मैं हाईलाइट करके आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये आपके खुद नोटिफिकेशन में ये चीज़ मार्क किया हुआ है कि there shall be two stages examination common for ALP and technician. In addition, candidate who have opted for ALP and qualified in second stage CBT have to undergo computer based aptitude test. Okay, तो ये बता रहा है कि जो ALP क्वालिफाई कर गया उनको सेकेंड स्टेज CBT देना पड़ेगा। एंड देन वहाँ पे अच्छे से लिखा हुआ है कि मार्क विल बी नॉर्मलाइज्ड इन ऑल स्टेजेस ऑफ द एग्जामिनेशन। सो वो फर्स्ट स्टेज हो, सेकेंड स्टेज हो, थर्ड स्टेज हो, हर एक स्टेज में आपका नॉर्मलाइजेशन होगा ही मार्क का। ये आप देख लीजिए, फिर से यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मार्क विल बी नॉर्मलाइज्ड। और पहला चीज़ तो ये हो गया जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन कह रहा है। सेकेंड चीज़ है आपका कि पिछले जो एग्जामिनेशंस हुए हैं 2015-16 आई थिंक सो, तो उसमें भी नॉर्मलाइजेशन हुआ है। मुझे उसका स्लॉट नहीं मिल पाया, बट मैं आपको बस यहाँ पे बता रहा हूँ कि हाँ नॉर्मलाइजेशन हुआ है। एंड अब जैसा कि एक दो ट्विटर हैंडल से भी पता चला RRB का कि उन्होंने किसी किसी जोन्स में उन्होंने रिप्लाई किया था स्टूडेंट्स का कि हाँ नॉर्मलाइजेशन वो कर रहे हैं, कहीं पे बता रहे हैं कि नहीं नॉर्मलाइजेशन नहीं हो रहा है। तो नॉर्मलाइजेशन होगा, ऐसा कुछ नहीं है कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। बस आप लोग एक काम कीजिए कि अगर आप लोग को ज़्यादा लग रहा है कि नहीं नॉर्मलाइजेशन नहीं होने वाला है, तो आप लोग अपने साइड से अपने दोस्तों को भी बोलिए कि एक बस ईमेल, उनके जो ईमेल है आप उनके ऑफिशियल साइट पे देख सकते हैं। उस ईमेल पे, या फिर मैं आपको लिंक सेक्शन में दे रहा हूँ, आप उनको एक बस टेक्स्ट छोड़ दीजिए, आप उनको एक बस ईमेल कर दीजिए, या उनको ट्विटर पे कर दीजिए अगर ट्विटर आप लोग यूज़ कर रहे हैं, कि सर नॉर्मलाइजेशन होगा नहीं या नहीं होगा। एंड देन एक कमेंट भी कर दीजिए कि सर क्वेश्चंस अलग होते हैं, ऑफ कोर्स नॉर्मलाइजेशन होना ही है, बिकॉज क्वेश्चंस के टाइप्स अलग हैं एंड डिफरेंट पार्ट्स में हुए हैं, डिफरेंट जोन्स में हुए हैं, डिफरेंट लेवल्स में हुए हैं। तो वो होना ही है, नॉर्मलाइजेशन होना ही है। जस्ट अगर आपको कंफ्यूजन है कि नहीं मे बी नहीं होगा, तो देन यू कैन, जब तब आप जा करके उनसे बस एक बार ट्विटर पे मैसेज कर लीजिए, एंड देन आप खुद से रिकॉग्नाइज हो जाइएगा कि नॉर्मलाइजेशन हो रहा है। अब दूसरी बात आती है कि आप कमेंट सेक्शन में जाइए और जितने से ज़्यादा हो सकते हैं फ्रेंड्स को भी बोलिए कि कमेंट करें कि उनके मार्क्स कितने आ रहे हैं। बिकॉज़ ये तो कट ऑफ आंसर की आ गया है, बट हम लोग जहाँ तक देखे हैं, जितने फ्रेंड्स थे, जितने कलीग्स थे, या फिर जिन लोगों से मेरी जान पहचान थी, तो उन लोग के सारे के कट ऑफ्स आपको वही 20 टू 23 के बीच में आ रहे हैं, जो पार्ट बी का एग्जामिनेशन हुआ है। तो आई एम नॉट थिंकिंग, एंड पार्ट ए में तो नॉर्मलाइजेशन होना है, किसी को कुछ मार्क्स, किसी को कुछ मार्क्स। सो
इट्स ये पक्का है कि आपका पार्ट बी का नॉर्मलाइजेशन हो रहा है। आप बस कमेंट करके अपने स्कोर्स मुझे बता दीजिए। अगर मैं देखता हूँ तो मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँगा आपको कि कैसे क्या फिर स्कोर्स हैं एंड क्या कट ऑफ आ रहा है। बिकॉज़ आपके स्कोर से ही फिर मैं अपने मेरे पास कुछ स्कोर्स हैं जो मेरे हैं, मेरे फ्रेंड्स के हैं, तो मैं देन उनसे बताऊँगा आपको कि ओके ठीक है, देन कट ऑफ क्या आ रहा है। सो चैनल देखने के लिए थैंक यू एंड प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों को भी बोलिए कि कमेंट कर दें, वीडियोस देख लें अगर उनके कुछ यूज़ का है तो। थैंक यू फॉर व्यू। थैंक यू, थैंक यू।